के मुकबांग में है सलाद और एरोम्बा, ये किस चीज़ की एरोम्बा थी, मटर हवाई मूवी की एरोम्बा। एंड यहाँ पे है फिश जो कि है कैटफिश, कैटफिश की सब्जी यहाँ पे डाली हुई है। यहाँ पे मेरा खाना रहा। सो दिस इज़ द मुकबांग का खाना। और यहाँ पे कोक मेरे लिए। हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप एवरीवन इज डूइंग फाइन, प्लीज स्टे सेफ एंड हेल्दी। सो आज का मुकबांग का आइटम है ये सब। अधिक टेबल है किचन का। सो ये सारा आइटम है आज के मुकबांग के लिए। कैटफिश की सब्जी उठा नहीं सकती क्योंकि झोल गिर जाएगी। फिर यहाँ पे है एरोम्बा, एरोम्बा इसको बोलते हैं मटर और क्या बोलते हैं, हवाई मूवी। हाँ, हवाई मूवी, हवाई मूवी का एरोम्बा। हवाई मूवी को हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता। सलाद यहाँ पे रहा एंड ये रहा हमारा खाना। सो बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हुए लेट्स गेट स्टार्टेड। एंड सबसे पहले हम कोक ऐड करेंगे अपने ग्लास में। कोक को मैं नीचे रख देती हूँ। पानी ले तेरा वो देखो तो इसमें तांबा थी। तो इसमें बम्बू सूट भी ऐड किया हुआ है। आप सोच रहे होंगे कितना बम्बू सूट खाते हैं ये लोग, लेकिन इट्स आवर फेवरेट। तो सबसे पहला बाइट आप लोगों के लिए। कैटफिश में फर्स्ट टाइम खा रही हूँ। मणिपुर में ज़्यादातर यही खाते हैं और मैं आज फर्स्ट टाइम, लेकिन मैंने सोचने का सड़ेंग ज़्यादा खाता है। तुम्हें खाना सड़ेंग इस सबसे महंगा। सड़ेंग लोगों उसका बाहर का छिलका छिल लेना चाहिए था। त्यो त पुरा उति हुन्छ नि, त्यसले त ग्रिप दिएर राख्छ सामान। ये एरोम्बा के साथ ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और शाम को हमारी पार्टी है, पार्टी। आलू से आइटम कम्ती छ भने चाहिँ आन्टीले कति मिठो भएको एरोम्बा खाना। हाम्रो मनपसन्द झन् मिठो हुन्छ। ये उस दिन मुझे अच्छा ही नहीं लग रहा था, आज एरोम्बा के साथ बहुत टेस्टी लगा। त्यसको मा फ्रेस पाएको भए त्यसको लिँदा के हिजो यो पत्ता फ्रॉड अस्ति भिजाएको मटर है। आज उमालेको पनि बिन्स यस्तै दिँदैन, ठिकै त्यो नागा बिन्स। 뭔가 우뜨거 됐어요. 어떠이바 됐어요. त्यसमा त काँडा धेरै हुन्छ। यो बिमार भएको मान्छेलाई खेलाउँछ नि प्रेग्नेन्ट यस्तो ताँबा होइन, त्यो ताँबाकै गुच्छा खान्न त्यो स्टेम। त्यो उसोइ हो त्यो पनि भुटेर खानु मिठो हुन्छ अरे नि। ल यो त पाक भयो। त्यो त कस्तो त्यसको बोसो जस्तो लाग्यो। के अरे मटनको माथिको बोस। सो ये कैटफिश जो है ये मैं फर्स्ट टाइम टेस्ट कर रही हूँ।
Kaya ka na. के को खाना हो कस्तो कच्चा छ गिलिक गिलिक छ तो यो मासु यस्तो हो यो गयो भन्दा झोल मिठो छ मच्छी तुम खाओ झोल हम खाएगा हट के मिठो छ अपने लिए तो सबसे बेस्ट रोहू जन्नत खा खा आराम से खा काँक्रा तितो छ यो छ पिछाडीको टोपीहरू उठेस गरेको छ होला आज मेरा इरोम्बा ज़्यादा खाने का बिहाइंड ये है पत्ता कस्तो मिठो भयो अझै छ फ्रिजमा तैँले अस्ति खाएको स्टाइलले मलाई अलिकति निकाल्यो अस्ति त त्यो त्यसमा मिठो भएन नि त खा सब्जी खा माझा खाना जोर खान्छु मछली ना थोड़ा सा जेली टाइप का है इसलिए मेरे को अच्छा नहीं लगा पर रस्सा बहुत टेस्टी है रस्सा से मेरे को इसका याद है अतोइबा मम्मी को फेवरेट अतोइबा सेतो उती मलाई चाहिँ फेरि हरियो मनपर्छ सेतो सेतो त छोला खाएको जस्तो लाग्छ पहले हम मुकबांग नहीं करने वाले थे मतलब मैं फिर मेरे को क्लिक हुआ कल के लिए वीडियो नहीं तो वैसे था इतना टेस्टी खाना बनाया तो मुकबांग कर लेना ही चाहिए आज हमने गाजर का हलवा भी बनाया इसके लिए झोल अंतिम म झोल खान्छु किनेमाको झोल नहीं मारा है आलू में हाले क्या कहाँ हाल्दैन है कुकी जस्तो हर चिजमा हाल्यो भात खा हालिदिनु पर्ला तँलाई भनेको म त आश्चर्य खाएँ टाउको कस्तो मिठो हुन्छ खा खा पिसाल्दिउँ आन्टीले भन्यो निकी त कति भात खाने रहेछ है यो आन्टी त्यही हो जिन्दगी भनेको भात ज्यादा खाने त्यही भएर त म त हमारे पास आज की हो वेडनेसडे थर्सडे और फ्राइडे तक का सब्जी है रोमा हाल्दिउँ जात भयो मजा खाए मजा खा सबै खा खाना खा सबै खाना आधा आधा खाना यहाँ भयो हाँ यहाँ खान्छ त्यसलाई कोही खा तल जिन्दाबाद मेन माछा त खानुहोस् खा खा एउटा
माछाले पिस कति निस्केको नि उम्, रौको जस्तो 3टा माछाले निस्केको उम्। यसमा काँडा पनि हुँदैन घरमा त उम्रो काँचो भात चाहिँ अलिकति खा भात त खाना मजा हुन्छ भात खाना कति खाने हो खाना हो सुबह भी हमने रोटी खाई थी आज तो मैंने रोटी बनाई थोड़ी सी पतली बन गई थी लेकिन खाने लायक था इरुम्बा त खतम गरेँ त मैले त खा त के पनि खाएन जस्तो खाएँ मैले हवाई मुर्गी चाहिँ सक्छ त्यो भात खाने पत्ता खतम भयो मणिपुरी स्टाइल के पिरो भएको तँलाई के पिरो भयो त्यो झोल हालिदिउँ नै तर किनीमा हर संडे खान्थेँ म हर संडे यो घरमा सबै रिसान्थ्यो मछली ये वाली मछली कैटफिश मेरी फर्स्ट एंड लास्ट है बट इसका रस्सा मैं खा सकती हूँ रोज बट मछली फर्स्ट किन घरमा चाहिँ खाना थियो मैले ज्यादा खाएर सबैलाई वाक्य राखेको ओ त्यो हुन्छ नि कालो कालो हुन्छ नामु यत्रो यत्रो लाग्नु नामु गामो भन्छ के भन्छ पहिला म ट्युसन पढ्नु जाँदा मिसको घरमा बिहानै भात पाक्थ्यो मणिपुरनीको बिहानै भात पाक्थ्यो अनि त्यहाँदेखि त्यो माछा पोल्यो इरुम्बा भात काउँछ वा नामु यहाँ त्यो बिचको एउटा कता चित्तो परेको किरा जस्तो केही हो कि त चाहिँ Ichiri no, ngasi di irole, aduga macha ngakra lagi bhन्छ ngakra aduga ngakra thonge akhoi soibunga aduga salad chu laiye sida aduga coke su thae ngasi di हवाईजहाज पनि छ aduga हवाईजहाजलाई के भन्छ हवाईजहाज हवाईजहाजलाई हवाईजहाज अदुगा हवाईजहाज थोंबसु लैरे सिदा अखोइ ngasi चाइसे अहाउबनिदा अदुसु के भन्छ यसलाई ngakra भन्छ मणिपुरीमा ngakra भन्छ नेपालीमा मागुर भन्छ अदुसु ngakra दि ai पामजदरे महिम हावे मैले मणिपुरमा मार्केट जान्छु नि याङ्खैसम्म मलाई थाहा छ याङ्खै थाहा छ मलाई के 116 कति भन्छ चामा चन्नी 60 70 80 भने नि मम्मी यति भन्दैछ कति हो मम्मीले बाउ छोरी मार्केट जाने बेलामा मैले फोन छेउमा राख्नुपर्छ घन्टी बजाको भाइ म त त्यो जान्दैन हुम्फू भन्छ कसले के भन्छ मर्फू हुम्फू 40 ला के भन्छ भन थाहा छैन 30 सम्म थाहा छ अनि लास्टको 50 तारा कुन था याङ्खै अदुगा चामा यसको झोल चाहिँ कस्तो आलु हालेको जस्तै भन्छ बाग्ला नि
अघि त्यो बोसोलाई पो मैले आलु सोचिरहेको गाडीमा मुकबाङ गर्दा खाली कस्तो चाट्नु मन लाग्थेन मलाई मम्मीले तेरो सक्कल हेरेर थाहा हुन्छ तँलाई थाली कस्तो चाट्नु क्यामेरा अफ गरेर चट्टैको 1 2 3 आज मैंने 5 मछली खाया 5 ये मेरा फेवरेट है फेवरेट। छठी मछली और खाओ अब रात को और आज मैंने इरोम्बा पूरा खत्म किया है थोड़ा बहुत ही रह गया रात के लिए भी हमारा हो गया। रात तो उते बना के ना ग्रिल वाला ये करने ए त्यो लिभर को चटनी तो खा मत मेरो इरोम्बा हैन ग्रिल को लागि चटनी ओहो बहुत छिटो यो खा भयो इरोम्बा ककड़ी ना खीरा थोड़ा कोई कोई तीता है कोई कोई अच्छा है भयो माछा खान्थे देऊ यही सुति पछाडि गएर कराईमा हाल्दिउँ पुरा नाकाको टेस्ट बिगार्यो त्यही भएर भनेको एउटा काँक्रा खाइहाल्यो भयो सो हमारा आज का लंच का मुकबांग का प्रोग्राम खत्म हो गया है। आई होप आपको आज का हमारा डिश भी अच्छा लगा होगा। अगर आपको कभी ट्राई करना है तो घर पे बना के ट्राई कर लीजिएगा क्योंकि हम तो नहीं बना सकते आपके लिए सो मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय और डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करना मत भूलिएगा। बाय बाय। खाने के बाद डेजर्ट तो बनता है। हाँ वी आर बैक विद डेजर्ट। ये है गाजर का हलवा जो मैंने बनाया आज। किसने बनाया? मेरे लिए। हाँ ये मेरे को बहुत टाइम से बोल रही थी गाजर का हलवा बना दो और हमें वो वाली गाजर मिल ही नहीं रही थी जिससे हम हलवा बनाते। मतलब हलवा बनाने के लिए लाल वाली गाजर यूज़ करते, वो ऑरेंज कलर की नहीं क्योंकि उसमें टेस्ट ज़्यादा नहीं रहता। तो वो इसलिए कल हमको ये लाल वाली मिल गई थी तो हमने बनाया। अभी कौन सा बनाया था? गुल्ले ठीक है सर मैं तो अभी गुल्ले जाता बहुत ऐसे रहेगा। बहुत अच्छा बना। रिव्यू तो दे। बहुत अच्छा बना है। आप लोगों को खाना है घर पे बनाओ घर पे बनाओ। रेसिपी इसके ब्लॉग पे देख लेना। डाला है मैंने गाजर का हलवा का रेसिपी। इस बार मैंने ड्राई फ्रूट्स ऐसे बड़े बड़े रखे हैं, नहीं तो हमेशा मैं छोटे रखती हूँ। ऐसे पसंद है मुझे बड़े बड़े। पेट में जगह बिल्कुल नहीं है लेकिन फिर भी खा रहे हैं। फिर भी घुसा रहे हैं ठुसा रहे हैं। वो नहीं ठीक है ना जल्दी मुंह क्यों ना तुझे I'm done. अब किसमिस फेंक ना क्या? मुझे किशमिश नहीं पसंद। बस मुझे डाल देना देता। किसमिस नहीं खाती। किशमिश नहीं खाती मैं। कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम बनाऊंगी तो किसमिस नहीं डालूंगी। कैमरा ऑफ करो, मैं चाटूंगी।